एक कब्र से औरत की चीखों की आवाज आ रही थी। मैं जिंदा हूँ, मुझे बाहर निकालो। लोग घबरा गए, मगर आवाज बढ़ती गई। दिल हिला देने वाली चीखें थीं। जब अहल-ए इलाका ने कब्र खोदी तो मंजर देखकर हर जिंदा इंसान का रंग उड़ गया। एक औरत नंगी हालत में कब्र के अंदर बैठी थी। सिर पर न बाल थे न खाल, चेहरा ऐसा कि सिर्फ 32 दांत नजर आ रहे थे, न होंठ न नाखून। सब कुछ अजाब में छीन लिया गया था। वह रोती हुई कह रही थी, मैं मेकअप करती थी, बिना नकाब के निकलती थी, नाखून सजाती थी, लोगों को अपना हुस्न दिखाती थी। आज कब्र ने मुझे हर गुनाह का जवाब दे दिया है। यहाँ सिर्फ आमाल बोलते हैं और मेरे गुनाहों का हिसाब दिया जा रहा है। इतना कहकर वह औरत दोबारा उसी कब्र में हमेशा के लिए सो गई।